हज़रत याकूब का बेटा यूसुफ आलाम बिछड़ गया इन असकू इल्लाह चालीस साल का अरसा गुजरा है सिवाय दुआ के कोई शिकायत नहीं निकली हाँ, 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 40 साल के बाद इब्न कसीर रहमतुल्लाहि तने लिखा और बाकी मफसिरिन ने हजरत जिबइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने भेजा जाओ मेरे बंदे याकूब अलैहिस्सलाम को देखो किस हाल में है वो आए हजरत बूढ़े हो चुके हैं और 40 साल बेटे की जुदाई का गम बेटा फوت नहीं हुआ फوت हो जाए गम होता है चंद दिनों के बाद गम हल्का हो जाता है क्यों इसलिए कि अपने हाथों से उसकी तदफीन कर चुके हैं पता तो है ना कि आया था अल्लाह ने दिया वक्त पे ले लिया अमानत थी साहेब अमानत के पास चली गई कबर मालूम है ठीक है लेकिन जब बेटा जिंदा गुम हो जाए उसका पता ना चले तो माँ बाप के लिए और अजीज व वकारीब के लिए सारी जिंदगी मौत होती है हर लम्हा उनके लिए सदमे का होता है जाओ याकूब से पूछो देखो क्या हाल है हजरत के पास आए ये जबरीम कह रहे हैं क्या हाल है आपको कोई अल्लाह से कोई शिकायत तो नहीं कहा नहीं।, नहीं मैं तो यही दुआ कर रहा हूँ इन नम अशकूबत्ती वजनी लेकिन एक बात है चालीस साल का अरसा सा गुजर गया मेरे रब को एक मरतब अभी बूढ़े याकूब के ऊपर तरस नहीं आया कि वो बेटे के लिए रो रहा है उसकी दुआ कबूल कर लूँ तो वहाँ अल्फाज जो हैं अल्लाह की कबूलियत के हज़रत सलाम ने जो वही फ़रमाई फरमाए आपको बशारत हो आपका बेटा यूसुफ ज़िंदा है अगर वो फोत हो चुका अल्लाह अपनी इज़्ज़त की कसम खा के कह रहे हैं बे़ज़ती व जलाली वी वह किबरियाई अल्लाह चार कस्में खा के कहते हैं लौकान यूसुफ मैत तो लक अगर यूसुफ फ़ोत हो चुका होता मैं उसे ज़िंदा कर देता